तो आज आप देख सकते हैं घर पर ही आप बर्ड हाउस क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि मेरे स्टूडेंट ने किया है, देखो। और अब उसको पेंट कर रहे हैं हम। कैसा लग रहा है सहज एक्टिविटी? बहुत अच्छी एक्टिविटी है। क्या क्रिएट किया आपने? बर्ड हाउस। बर्ड हाउस। आप दिखाओगे अपने व्यूवर्स को? दिखाना। ओके, इसको हैंग भी कर सकते हैं। वेरी गुड, गुड जॉब सहज। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब।